वेलकम टू अल्टीमेट कुकिंग। आज मैं बनाने जा रही हूँ मिंट जिंजर टी। सो बनी रही वीडियो के अंत तक। मैंने लिया है अदरक, मिंट लीव्स, सूखा हुआ मिंट लीव्स और हनी। अदरक को क्रस्ट किया है। मैं ले रही हूँ 2 ग्लास पानी। 2 ग्लास पानी का 1 या 1.5 ग्लास ही आपको उबाल कर बनाना है। पानी उबलने के बाद उस पर क्रस्ट किया हुआ अदरक डाल रही हूँ सारा का सारा, और इसको तब तक उबालना है जब तक ये पानी आधा ना हो जाए। मैं गैस बंद कर मिंट लीव्स डाल रही हूँ। मिंट लीव्स यानी पुदीना का पत्ता अगर आप सन ड्राइड करके रखें तो और भी अच्छा होगा। और आप इसे 5 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। अब 1 चम्मच हनी मिलाकर इसे अच्छे से मिलाइए।